हाय, आई एम सैयद राशिद फ्रॉम अहले बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज कोटला अलीजा हैदराबाद। यू आर वॉचिंग अवर यूट्यूब चैनल नेम एस अहले बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज। वेलकम टू माई क्लास टू ऑल स्टूडेंट एज वेल एज वीवर्स। टूडे वी विल गोइंग टू कंटिन्यू अवर क्लास 8th फिजिक्स केमिस्ट्री सिंथेटिक फाइबर एंड प्लास्टिक। दिस इज वन ऑफ आवर नेक्स्ट चैप्टर एंड एज यू नो द चैप्टर नेम आई ऑलरेडी रोट ऑन बोर्ड। सो फॉर यू नो दैट वॉट इज मीन बाई सिंथेटिक, फर्स्ट वी विल जस्ट put a flash on the name of the lesson. Synthetic is nothing but like making or preparing, whatever you call, okay? Fibers is nothing but usually it might be clothes, okay? Or like plastics, or it is plastics type material, called it as fiber itself, okay? And is, you know, the thing. And plastic is nothing but, you know, plastic. So our lesson name, I just put a glimpse, as you can see on the board. जैसा आप बोर्ड पे देख सकते हैं, लेसन नेम का थोड़ा सा मैं रोशनी रखा। सिंथेटिक बोल तो बनाने को बोलते, फाइबर बोल तो कपड़े हो सकते, प्लास्टिक हो सकते, या फिर प्लास्टिक जैसा ही मटेरियल रहता है जिसको हम फाइबर कहते हैं। जैसा ये है मार्कर, पूरा प्लास्टिक से है, तो इस टाइप का ही फाइबर भी रहता है। प्लास्टिक तो एक मेटल है जो हम यूज़ करते हैं। तो लेसन का नेम, होप यू कैन अंडरस्टूड नाउ, आपने अब समझ गया होगा। लिसन केयरफुल्ली। In previous classes, you were familiar with different types of fiber. You know that cloth can be made from the natural fiber such as cotton, silk and wool. You also learned how they are prepared. Cottons made of natural fiber. We wear a wide variety of fibers in our daily life. Are all of our clothes made up of natural fiber? You might have heard about the fibers such as polyester, nylon and acrylics, etc. They are example of synthetic fiber. Why do we call them synthetic fiber? Synthetic fiber are non-obtained from plant or animal source. They are made by the raw material obtained from the petroleum. Synthetic fiber are used not only for fibers but also in preparing many household articles. So, अब जैसा कि आप देख सकते हैं, आपके previous classes में आपने पढ़ा था fibers के बारे में। उसके साथ साथ आपको पता है कि natural fibers में हमारे पास अवेलेबल रहते हैं, ठीक है, जैसा कि कॉटन है, सिल्क है और आपके पास वुल है। ये हो गए हमारे नेचुरल फाइबर। वेरस नेचुरल के अलावा वहाँ हमारे पास आर्टिफिशियल भी रहते फाइबर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आर्टिफिशियल फाइबर्स की अगर हम बात करेंगे तो नाइलॉन रहता, ठीक है, पॉलिस्टर, एक्रिलिक, एक्सेट्रा, एंड ऑफ द थिंकिंग कैपेसिटी। उसके साथ साथ एक सवाल यहाँ पर उठ रहा, अगर हम इसको अगर आर्टिफिशियल या सिंथेटिक फाइबर कह रहे हैं तो इसको आर्टिफिशियल या सिंथेटिक क्यों कह रहे हैं? व्हाट इज़ द रीज़न बिहाइंड दिस टू टेलिंग दिस एज सिंथेटिक और आर्टिफिशियल फाइबर? ठीक है, आपके रीडर वाला क्वेश्चन उठाया, बट आई विल रेस वन मोर क्वेश्चन। मैं और एक क्वेश्चन उठाऊंगा, वो ये है कि अगर हम इसको नेचुरल फाइबर कह रहे हैं तो भी क्यों कह रहे हैं? तो यहाँ पे स्टूडेंट एंड ऑल द व्यूअर्स, वी हैव अ सिंपल लॉजिक विथ अस। If we are calling them as natural fiber means we are obtaining this from like directly plants and animal source, okay? Whereas if we are calling this as like artificial fiber means we may get this type of fiber from the petroleum products, okay? The raw materials which we are using in petroleum we may get from there, okay? Petroleums or comma other chemicals, we can call it as other, CHEMICALS. So we are getting like artificial or synthetic fiber from the petroleum or other chemicals. Now I will placing one image on your screen as you can see. Look at the image. In this image you are finding a wide range of clothes, okay? This cloth is made up of usually from the like natural resource. As you can see, startingly it is showing like cotton field or cotton agriculture field. And beside the cotton field you are seeing one cloth like kurta type cloth. It is made up of cotton. After that you are seeing that in green leaf there is a white color silkworms, okay? From silkworms, beside the silkworm you can see silk saris, okay? Saris is made from silk. After that you are seeing one image, like in that you will get like ships. And from ships, there is an, beside the ship, we have one image like sweater. This sweater is made up of like ship. Okay, you can see these things. Okay, hope this visualization helps you to understand the
fibers more clearly and more interestingly. उम्मीद करता हूँ जो विजुअलाइजेशन था आपको ये देखने से आपको बहुत क्लियरली समझ में आएगा और आपको इंटरेस्ट भी पैदा हुआ होगा उसके अंदर. नाउ हम एक एक्टिविटी करेंगे इस चीज़ को लेके. एक्टिविटी क्या है देखिए. ठीक है, मैं एक टेबल जैसा प्रिपेयर कर रहा हूँ यहाँ पे. देखिए, एज यू कैन सी द टेबल, इन द टेबल वी हैव टू कॉलम्स विद अस. वन कॉलम इज कंसिस्ट ऑफ सोर्स, दैट इज नेचुरल फाइबर फ्रॉम प्लांट, नेचुरल फाइबर फ्रॉम एनिमल, एंड थर्ड इज सिंथेटिक फाइबर आर्टिकल्स. वॉट आर द आर्टिकल्स वी कैन मेड फ्रॉम द नेचुरल फाइबर. आई एम जस्ट गिविंग एग्जाम्पल फॉर वन और टू. वी कैन से लाइक कॉटन. ओके, कॉटन सूट्स वी कैन मेड फ्रॉम नेचुरल फाइबर फ्रॉम प्लांट्स, कॉमा वी कैन मेड लाइक कॉटन साड़ीज. ओके एंड एक्सेट्रा. फॉर इन एक्सेट्रा यू नीड टू राइट फ्यू आर्टिकल्स फ्रॉम योर साइट. देन नेचुरल फाइबर फ्रॉम प्लांट एनिमल्स. फ्रॉम एनिमल्स वी आर गेटिंग ऑल सिल्क थिंग्स. ओके, मेनी SILK सिल्क थिंग्स. ओके, बहुत सारे हम सिल्क के चीज़ें वो कर सकते. एग्जाम्पल यहाँ पे वो भी लिख देता हूँ मैं, लाइक सारीज. सारीज का बहुत ज़्यादा डिमांड रहता सिल्क की. ओके, नेक्स्ट है सिंथेटिक फाइबर. सिंथेटिक फाइबर से क्या बना सकते. अगेन हम सिंथेटिक फाइबर से क्या क्या बना सकते. हाउस होल्ड थिंग्स बनते हमारे पास, यूटेंसिल्स बनते, कई सारे बर्तन आजकल हमारे पास प्लेट है, स्पून है, ग्लास है, सिंथेटिक फाइबर के आ रहे हैं. तो यूटेंसिल्स में आपका सिंथेटिक फाइबर बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है आजकल. नाउ इट इज आवर लाइक सिंथेटिक फाइबर प्लेस एंड वीटल रोल इन आवर किचन थिंग्स. किचन के चीज़ों में बहुत सारा वीटल रोल प्ले कर रहा है. ठीक है, लाइक यूटेंसिल्स बना सकते हैं आप. उसके साथ सिंथेटिक फाइबर को लेके आप कई सारे यानी कि इंटीरियर डिजाइनिंग के थिंग्स भी बना सकते हैं. लाइक इंटीरियर डिज़ाइन क्या है सर. अब्बा क्या चीज बोल रहे हैं सर, समझने से नहीं आ रहा. इंटीरियर डिज़ाइन इज़ नथिंग बट स्टूडेंट्स एंड ऑल व्यूवर्स, हमारे पास कई सारे घर के चीज़ें रहते. उसमें आपको कर्टेंस रह सकते. कर्टेंस को एक हम एक लंबी स्टिक के जैसा लगाते, उसमें वो करते, वो बहुत सारे चीज़ें आपको यानी कि इंटीरियर डिज़ाइन में आते हैं. तो अब आपको समझने आ रहा होगा कि जो फाइबर का जो मेन हमारे पास चीज़ें हैं फाइबर से रिलेटेड, वो मेन हमारे पास क्या क्या है. नेचुरल फाइबर फ्रॉम प्लांट रहेगा, नेचुरल फाइबर फ्रॉम एनिमल रहेगा, सिंथेटिक फाइबर रहेगा. और सिंथेटिक फाइबर किस में रहेगा, लाइक सिंथेटिक फाइबर मेनली पेट्रोलियम से बनेगा, नेचुरल फाइबर आपको प्लांट्स एंड एनिमल सोर्स से बनेगा. अब एज ऑफ नाउ आपको करना क्या है, ऑल द व्यूअर्स एंड स्टूडेंट्स, आपको नोट्स के एतबार से आप यानी कि हेडिंग लिख लीजिए आपका लेसन नंबर 3. ठीक है, आफ्टर राइटिंग दी हेडिंग लेसन नंबर 3, आप चाहे तो जिस तरीके से मैं बोर्ड पे डाला था यहाँ पे, इस तरीके से रफली ये इसका मीनिंग लिख लीजिए. उसके बाद आखिरी में नेचुरल फाइबर लिखिए. आप लिख के नेचुरल फाइबर में आपको एग्जांपल्स में ये लिख ले सकते हैं जो आपके पास लिखा हुआ हो बोर्ड पे. और आर्टिफिशियल फाइबर्स लिख लीजिए, आर्टिफिशियल फाइबर्स में ये लिख लीजिए. और ऐसा एरो डाल के इससे बनता बोल के लिख लीजिए. फिर उसके बाद टेबल 1 बोल के ये भी ड्रॉ कर लेना है. This many things you need to copy now. Hope you have copied the something which is important to our lesson introduction. Lesson introduction के लिए कुछ चीज़ें important है, उम्मीद करता हूँ वो आपने लिख लिया होगा. अब मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊँगा. What do you observe from the list made by you? You notice that the list made by you of household articles made of synthetic fiber is very long. It encompasses all our day-to-day activities. What do you know about synthetic fiber? How they manufacture? Let us discuss synthetic fiber in detail. जैसा कि अभी मैं आपको हिंदी में समझाया था, वही पैराग्राफ यहाँ पे 3 पार्ट में आपको आया कि आप जो लिस्ट है वो लिस्ट में से सिंथेटिक फाइबर के चीज़ों में हाउस होल्ड के चीज़ें बहुत ज़्यादा देखेंगे. तो अब यहाँ पे सवाल उठ रहा कि आप सिंथेटिक फाइबर के बारे में क्या जानते हैं. व्हाट डू यू नो अबाउट सिंथेटिक फाइबर, हाउ दे आर मैन्युफैक्चर, वो किस तरीके से बनता है. तो देखिए, अब सिंथेटिक फाइबर का थोड़ा डिटेल हम पढ़ लेंगे. देखिए, आपके स्क्रीन पे जो 3 इमेजेस दिख रही, एक फिगर 2A है और एक फिगर 2B है और एक फिगर 3B है. एक में आपको बेल्ट निकलस है और एक में सिंगल पेपर क्लिप है और एक में पेपर क्लिप चेन. तो ये पूरे क्या होते, सिंथेटिक फाइबर के होते हैं. ठीक है, ये आपको स्क्रीन पे मैं लगाना ज़रूरी समझा था, विजुअलाइजेशन बहुत इम्पॉर्टेंट था.
तो तीन चीज़ें आपने देख ली है। तो ये सिंथेटिक फाइबर से के जैसे सिंथेटिक फाइबर से प्रिपेयर या मैन्युफैक्चर होंगे। अब एक और एक एक्टिविटी कर लेंगे हम, एक्टिविटी नंबर 2 नाम से। तो ये एक्टिविटी का जो हेडिंग है वो क्या है, देखिए BEADS, बीट्स एंड पेपर क्लिप पैटर्न। ओके, टेक ए फ्यू पेपर क्लिप्स। ओके, जैसा कि आपको फिगर 2 भी अभी बताया था मैं, वैसे थोड़े पेपर के क्लिप्स ले लीजिए, यानी कि पेपर क्लिप जो लोहे के रहते हैं। आप फिगर 2 भी देखिए, थोड़ा सा रिवाइज करके समझने आता। एंड जॉइन देम टुगेदर एज शोन इन द फिगर 2C। 2C में जैसा आपको बताया गया था उसको ज्वाइन करिए। ऑब्जर्व द पैटर्न ऑफ द क्लिप। डू यू फाइंड एनी सिमिलैरिटी बिटवीन द पैटर्न ऑफ बीड्स इन द निकलस एंड द पैटर्न ऑफ द पेपर क्लिप इन द चेन। तो देखिए, अब जो पेपर क्लिप्स थे आपके, ठीक है, इस तरीके से रहते ना पेपर क्लिप्स, ऐसे फोल्ड हुए। मैं थोड़ा सा छोटा उतार रहा हूँ, लेकिन आपको मैं विजुअलाइजेशन दिखा दिया था ऑलरेडी। उसको जोड़ दीजिए आप, जोड़ने के बाद कंपेयर करिए कि वो जो निकलस में जैसे बीड्स रहते हैं वैसे ही पेपर क्लिप बन रहा या नहीं बन रहा। ईच यूनिट ऑफ पेपर क्लिप और बीड कैन बी जॉइंट टुगेदर टू फॉर्म अ लॉन्ग चेन लाइक स्ट्रक्चर। एग्जाम्पल, बीड और क्लिप इज सेपरेट यूनिट, बट व्हेन मेनी सच यूनिट्स आर जॉइंट टुगेदर दे फॉर्म अ न्यू डिफरेंट स्ट्रक्चर। तो देखिए, जैसा कि आपको बीड्स इज नथिंग बट जो निकलस के अंदर दाने रहते वो अलग अलग, यानी कि मोती के भी रह सकते, वो PEARL पल मोती के दाने हो सकते, या फिर मोती के दाने कुछ इस तरीके से रहेंगे आपको, यानी इस शेप के रहते हैं, इसमें बीच में होल जैसा रहता है ताकि थ्रेड वो करे। फिर और एक अलग अलग भी डिज़ाइन हो सकते वो जो दानों के रहते। तो अब ये लोग क्या होते, एक्चुअली ये लोग सिंगल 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 रहते, लेकिन उसको ज्वाइन करने पे क्या होता, एक न्यू स्ट्रक्चर सामने आ सकता। क्या आ सकता, NEW, न्यू STRUCTURE, न्यू स्ट्रक्चर क्या होता, सामने आएगा। सिमिलरली सिंथेटिक फाइबर आर मेड ऑफ चेन लाइक स्ट्रक्चर विच आर देमसेल्फ फॉर्म बाई ज्वाइनिंग स्मॉल यूनिट्स टुगेदर। ईच स्मॉल यूनिट इन द चेन इज नोन एज मोनोमर यूनिट। मेनी स्मॉल आइडेंटिकल यूनिट्स मोनोमर्स कंबाइन टू फॉर्म अ लार्ज यूनिट कॉल्ड पॉलीमर। सिंथेटिक फाइबर आर मेड ऑफ पॉलीमर्स। तो देखिए, ये जो सिंगल सिंगल यूनिट रहता है, सिंगल सिंगल जो यूनिट रहता उसको हम क्या बोलेंगे, मोनोमर, MONOMERS। तो ये जो है सिंगल सिंगल यूनिट्स क्या होते हैं, लुक एट द बोर्ड केयरफुली और मेक श्योर जब मैं बोर्ड पे उतार रहा हूँ जब ही आपको देखना ज़रूरी है। तो इस तरीके से क्या होता है, एक न्यू स्ट्रक्चर बन रहा। इस टाइप के जो सिंगल सिंगल यूनिट्स है जो एक अलग स्ट्रक्चर में बनते उसको हम क्या बोलेंगे, पॉलीमर्स, POLYMERS। ठीक है, ये हो गए पॉलीमर्स। सिंथेटिक फाइबर आर मेड अप ऑफ पॉलीमर्स। सिंथेटिक फाइबर क्या होते, पॉलीमर्स से बनते हैं। अनलाइक नेचुरल फाइबर, सिंथेटिक फाइबर आर मेड फ्रॉम पेट्रोलियम बेस्ड केमिकल्स और पेट्रोकेमिकल्स। पेट्रोकेमिकल्स आर सब्जेक्ट टू वेरियस केमिकल प्रोसेसेस टू ऑब्टेन सिंथेटिक फाइबर। ड्यू टू दिस दे आर कॉल्ड एज सिंथेटिक फाइबर और आर्टिफिशियल फाइबर। अब हम आपको एक चीज़ समझने आना है कि जो सिंथेटिक फाइबर है यूजुअली पेट्रोलियम के प्रोडक्ट से बनते या फिर पेट्रोकेमिकल चीज़ों से बनते, तो हम उसको सिंथेटिक फाइबर क्यों कहते। सिंथेटिक फाइबर इसलिए कहते हैं, वो पेट्रोकेमिकल को कई सारे वेरियस केमिकल प्रोसेसेस में ढाल के सिंथेटिक करते, यानी कि कुछ नई चीज़ पैदा करते, तो उससे क्या होता, हम आपको एक सिंथेटिक हो रहा बोले जैसा रहता। उसकी मैं एक एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। कुछ केमिकल प्रोसेसेस ऐसे रहते जो इरिवर्सिबल रहते, यानी हम वापस उसको पलटा नहीं सकते। उसका मेन एग्जांपल है हमारा फ्लोर, व्हीट फ्लोर, गेहूं का आटा ले लो आप, ले लेके उसके अंदर एक ग्लास पानी मिला दो, मिलाए तो क्या होता, पेस्ट के जैसा होता, वापस वो आटा बना सकते हैं हम उसको। आप कुछ भी कर लो, क्या भी कर लो, उसको वापस आटा नहीं बना सकते। ठीक है, तो वैसा ही कुछ पेट्रोकेमिकल को प्रोसेस करके सिंथेटिक फाइबर को प्रिपेयर या मैन्युफैक्चर किया जाता है। अब यहाँ पे एक डेफिनेशन बनता, व्हाट इज सिंथेटिक फाइबर, हाउ दे आर मेड। तो आंसर में क्या लिखना, सिंथेटिक फाइबर इज मैन मेड फाइबर। ये हो गया। आगे, दे आर मेड बाई यूजिंग पेट्रोकेमिकल प्रोसेस, या पेट्रोकेमिकल्स आर सब्जेक्टेड टू वेरियस केमिकल प्रोसेसेस
to obtain synthetic fiber. Due to this, they are called as synthetic fiber or artificial fiber. So what are the uses of synthetic fiber? बोल के भी आ सकता. Synthetic fiber could use in many household articles as well as in fabrics and textile industries to prepare clothes. Clothes बनाने के लिए भी ये काम आ जाएगा. तो synthetic fiber को लेके कुछ important questions कुछ इस तरीके से रह सकते. पहला क्वेश्चन रह सकता, वॉट इज WHAT, वॉट इज लाइक सिंथेटिक फाइबर, ओके, हाउ सिंथेटिक फाइबर मेड. अब ये SF लिख रहा हूँ तो तुम ना पूरा सिंथेटिक फाइबर है, फिर खाली SF लिख देंगे तुम लोग. हाँ, वॉट आर द यूजेस ऑफ सिंथेटिक फाइबर. तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको आ सकते हैं, आप दो दो तीन तीन लाइन आप कौन से भी लिख सकते, ठीक है ना. अब एक चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, पॉलीमर्स मीन्स किसको बोलते हैं, ठीक है. देखिए पॉलीमर्स क्या है, ये एक वर्ड है पॉलीमर जो दो अलग अलग टुकड़ों से निकला है. एक का नाम है पॉली, POLY, पॉली होता है, और दूसरे का मर, MER. तो पॉलीमर मीन्स मैनी एंड पॉली मीन्स मैनी एंड मियर मीन्स पार्ट यूनिट. द वर्ड इज ड्राइव फ्रॉम ग्रीक, सो वी कैन कॉल पॉलीमर्स इज स्ट्रक्चर मेड अप ऑफ मैनी स्मॉल रिपीटिंग यूनिट्स. तो यहाँ पे पॉली का मीनिंग भी लिख देंगे आप लोगों के लिए. पॉली का मीनिंग क्या होता, मैनी, ओके. और मर का यूनिट यहाँ पे बता रहे हैं यूनिट, मैनी यूनिट्स यानी अलग अलग यूनिट्स ज्वाइन होके. अब यहाँ पे और एक एक सवाल पूछता हूँ मैं आप लोगों को, थिंक एंड डिस्कस. वॉट मेड द ह्यूमन बीन टू सर्च द अल्टरनेटिव फॉर नेचुरल फाइबर, विच फाइबर सोर्स इज नॉट एग्जॉस्टेड, वाई. यानी कि आखिर हमको क्या चीज़, इस चीज़ पे हमको अल्टरनेट यानी कि हमारे ह्यूमन काइंड को क्या चीज़ ने मजबूर किया कि हम तलाश करें सिंथेटिक फाइबर्स को. क्या सिंथेटिक फाइबर्स कभी ख़त्म हो सकते क्या, यानी कि कभी उन लोगों को एग्जॉस्ट हो सकते या उसका खात्मा हो सकता क्या. सम सिंथेटिक फाइबर, हाउ डू यू फाइंड वेदर अ फाइबर इज सिंथेटिक और नॉट. टेक अ पीस ऑफ क्लोथ एंड पुल आउट अ थ्रेड, अनरिवीलिंग दिस थ्रेड याम. How long is the fiber? It is luster or not luster? Do this characteristic help in identifying a fiber? You cannot identify the fiber by simple visualization inspection alone in the absence of brand label. Then how to identify them? Let us see. अब देखिए, अगर आपको synthetic fiber है तो हमको कैसा पता चलना कि जो fiber है वो synthetic है या फिर natural है. तो अगर हम, अब ये मेरा कपड़ा है, ठीक है, ये शर्ट है, ये एक फाइबर है. अगर मैं इसके अंदर से एक तागा थ्रेड खींच लिया, खींच लेके देख रहा हूँ, तो ये क्या सिंथेटिक है, नहीं है, कैसा मालूम होना मेरे को, ये फाइबर है. नेक्स्ट, अगर और एक एक फाइबर रहता हमारे पास, यूजुअली हम इनर वेयर्स वगैरह यूज़ करते, तो वो फाइबर सिंथेटिक है या फिर मैनमेड है, कैसा मालूम होना. तो जस्ट हमको विजुअलाइजेशन, उसको देखने से या सूंघने से मालूम नहीं होता, हमको सिर्फ मालूम होना है तो उसके पास ब्रांड लेबल रहता कि ये फाइबर है, तो उस तरीके से मालूम होगा, या फिर हमको खुद एक टेस्ट करना पड़ेगा. अब ये जो टेस्ट हम कर रहे हैं ना, इसको हम हमारे रीडर में एक्टिविटी 3 के नाम से जानते. किसके नाम से जानते, एक्टिविटी नंबर 3. तो देखिए, यू कैन डू अ फाइबर बर्निंग टेस्ट, अनऑयल सेवरल वैप्स एंड वेफ्ट यान यूजिंग ट्वीजर. Hold the yarn to the edge of a flame, observe the change. अब आपको क्या करना है बोल तो, एक कैंडल ले लीजिए, उसमें आँच लगाइए, लगा के एक होल्डर से वो जो कपड़ा रहता उसका कोने को पकड़िए, पकड़ के जलाना है. If it smell like burning hair, अगर वो जलते ही भी हेयर के जैसी आ रही, the yarn is wool or silk, वो wool हो सकता या silk हो सकता. If it smell like burning paper, the yarn may be cotton or rayon. जो yarn होता है वो cotton या rayon का हो सकता. If the yarn melt in flame, it is synthetic fiber such as nylon or acrylics. तो यहाँ पे पहले हम synthetic और natural fiber की अगर बात करेंगे, तो मैं अभी आपको board पे लिखाया था left side पे, फिर से मैं लिखा देता हूँ. यहाँ पे हमारे पास wolf और silk रहा, तो क्या होता, बर्निंग हेयर की स्मेल आएगी. होप यू कैन सी, मैं थोड़ा सा छोटा लिखा रहा हूँ मगर इट इज़ रियली विजुअलाइज, दिखता है आपको, ऐसी बात नहीं है, यहाँ थोड़ा बड़ा लिखा देंगे, ओके.
अगर बर्निंग हेयर के जैसी स्मेल आ रही तो वुल्फ या सिल्क हो सकता। सेम केस अगर वो लाइक कॉटन और रेयन है, यहाँ पे एक चीज़ याद रखिए, कॉटन आपको नेचुरल फाइबर है, वेरस रेयन आपका आर्टिफिशियल फाइबर है। इसमें क्या होता, बर्निंग स्मेल यानी कि बर्निंग पेपर की स्मेल आती, पेपर किस तरीके से बर्न होता। और नेक्स्ट है आपका नाइलॉन और एक्रिलिक्स। नाइलॉन और एक्रिलिक्स का एक ट्विस्ट है, क्या ट्विस्ट है बोलते हो, वो डायरेक्ट मेल्ट होना चाहते, क्या होते हो, डायरेक्ट मेल्ट होते, जैसा यूजुअली जो प्लास्टिक वगैरह मेल्ट होता तो उस तरीके से वो मेल्ट होते हैं। तो यू हैड लर्न इन द प्रीवियस क्लासेस हाउ नेचुरल फाइबर्स आर ऑप्टेन एंड फाइबर्स आर मेड फ्रॉम देम। डू यू नो हाउ वेरियस सिंथेटिक फाइबर्स आर ऑप्टेन, लेट अस लर्न इट। जैसा कि हम सिक्स्थ क्लास में आप पढ़े थे या सेवन्थ क्लास में पढ़े थे, नेचुरल फाइबर कैसा निकालते, तो नेचुरल फाइबर कैसा निकालते, सिंपल है। कॉटन हमारे झाड़ों से आता, सिल्क हमारे एक सिल्क वॉर्म रहता, वो पूरा प्रोसेस करते वॉर्म्स को लेके, उधर से निकल के आता। और वुल्फ हमारे यूजुअली जो हमारे शिप रहते उनके बॉडी के हेयर्स जो है बढ़ जाते, तो वो हेयर्स को क्या करते, निकालते, ट्रिम करके वो हेयर्स को पूरा प्रोसेसेस करके आपको वुल्फ बनाते। पूरा कंप्लीट हम सिक्स्थ और सेवन्थ क्लास की साइंस रीडर में पढ़ ली है। आज एट्थ क्लास में हम पढ़ेंगे कि सिंथेटिक फाइबर कैसा बनता है, ठीक है, हाउ द सिंथेटिक फाइबर इज प्रिपेयर। सो होप इन टूडेज सेशन वी कम अक्रॉस वॉट इज सिंथेटिक फाइबर एंड प्लास्टिक, एज वेल एज वी सॉ दैट देर आर टू टाइप्स ऑफ फाइबर्स लाइक नेचुरल फाइबर एंड आर्टिफिशियल फाइबर, हाउ नेचुरल फाइबर मेट्स। एंड अबाउट आर्टिफिशियल फाइबर्स वी विल गोइंग टू लर्न हाउ सिंथेटिक फाइबर मेट्स इन आवर नेक्स्ट सेशन और नेक्स्ट क्लास। टिल देन मेक श्योर मेंटेन नोट्स, ट्राई टू ब्राउज योर रीडर, रीडर आप चेक कीजिए एंड लिसन द लेक्चर केयरफुल्ली, जो लेक्चर्स होते हैं वो केयरफुल्ली सुनिए। सो वी विल गोइंग टू स्टार्ट आवर नेक्स्ट टॉपिक लाइक हाउ सिंथेटिक फाइबर इज मेड इन आवर नेक्स्ट सेशन और नेक्स्ट पार्ट। टिल देन टेक केयर, हैव ए ग्रेट टाइम। आई एम सैयद राशिद, फिजिक्स टीचर एंड लेक्चरर इन दिस ऑर्गेनाइजेशन। यू आर वॉचिंग आवर यूट्यूब चैनल नेम एज अहलेबाद हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज। थैंक यू।